दोस्तों 3 महीने बाद ट्रक ड्राइविंग करने के लिए निकला घर से। बहुत भीड़ थी ट्रेन में, फिर भी कैसे कैसे करके, क्योंकि कुंभ का टाइम चल रहा है तो अब दोस्त के पास पहुंच गए। देखिए हमारे चाचा खाना बना रहे हैं, तो फिर देखिए क्या हुआ। देखो भाई ये कैसे हिल रहा है। अब इसमें बना रहे थे हम लोग मछली, भूत आ गया क्या भाई। तो देखो पूरे गैस तक हिला दे रहा है, तो कोई टच नहीं है। ये हमारे चाचा बना रहे हैं, कोई टच नहीं है। पूरा बताओ, पूरा हिल रहा है। देखो कोई टच नहीं है, कोई नहीं पकड़ा इसमें, गाड़ी भी नहीं हिल रही है। देखो